नमस्कार। बच्चों में खांसी कई प्रकार की होती है। जिन बच्चों को गीली खांसी होती है या वेट कॉफ होती है, उन बच्चों के सांस के रास्तों में सिक्रीशंस या बलगम रहता है। बड़े बच्चे इस बलगम को निकाल सकते हैं। छोटे बच्चे इस बलगम को सटक लेते हैं, स्वॉलो कर लेते हैं। काफी बच्चों में वायरल इन्फेक्शंस के साथ गीली खांसी की दिक्कत रहती है। ये खांसी ज्यादातर 5 से 10 दिन में ठीक हो जाती है, जैसे जैसे वायरल इन्फेक्शन बेहतर होता है। इस गीली खांसी के लिए कुछ विशेष ट्रीटमेंट या इलाज की आवश्यकता नहीं होती और ये बहुत ही नॉर्मल सी समस्या है। यदि गीली खांसी किसी बच्चे को लंबे समय रहती है, 2 हफ्ते से 4 हफ्ते से ज्यादा रहती है, इस सिचुएशन में गीली खांसी अंडरलाइंग बीमारी का संकेत हो सकती है। ज्यादातर बच्चों में जिनको गीली खांसी होती है, उनको बैक्टीरियल ब्रोंकाइटिस की दिक्कत हो सकती है। उनके सांस के रास्तों में बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है। मोरक्सेला, न्यूमोकॉकस, हिमोफिलिस, ये 3 बैक्टीरिया सबसे कॉमन है। इन बच्चों को 2 से 4 हफ्ते के एंटीबायोटिक्स की रिक्वायरमेंट रहती है। काफी बच्चों में गीली खांसी का कारण अपर एयरवे कॉफ सिंड्रोम होता है, जिसमें कि नाक में काफी बलगम बनता है और ये गले में रिसता है, तो उस कारण से गीली खांसी होती है। ये सिचुएशन ज्यादातर नेजल एलर्जी या एलर्जिक राइनाइटिस, साइनोसाइटिस या फिर एडेनॉइड के इन्फेक्शन के कारण होती है। कुछ बच्चों में गीली खांसी का कारण ब्रोंकाइटिस होता है। इस सिचुएशन में बच्चों के सांस के रास्ते में सूजन आ जाती है, वो फूल जाते हैं और उनमें नुकसान आता है। जिन बच्चों को ब्रोंकाइटिस होता है, उन्हें साथ में और दिक्कतें भी होती हैं। उनका सांस फूलता है, उनका सांस तेज रहता है, उनको चेस्ट से वीजिंग या कंजेशन की आवाज आती है और कभी कभी उनके खांसी में खून की भी संभावना रहती है। गीली खांसी का सही ट्रीटमेंट क्या है? जब हम बच्चे को एग्जामिन करते हैं, तो हमें ये पता चल जाता है कि गीली खांसी चेस्ट के कारण है या ये नाक में बलगम के कारण है। जिन बच्चों को गीली खांसी चेस्ट से रहती है या बैक्टीरियल ब्रोंकाइटिस की प्रॉब्लम होती है, उन बच्चों को 2 हफ्ते के लिए एंटीबायोटिक की आवश्यकता होती है। एमॉक्सिसिलिन क्लैवेनिक एसिड कॉम्बिनेशन या 3rd जनरेशन सेफेलोस्पोरिन्स, ये कॉमनली यूज एंटीबायोटिक्स हैं गीली खांसी के लिए। यदि बच्चे को गीली खांसी नाक से है, नाक में बलगम बनने से है, तो उन बच्चों को नेजल स्प्रे की जरूरत रहती है, जो कि हमें कुछ टाइम के लिए इस्तेमाल करने पड़ते हैं। यदि हमें ऐसा लगता है कि इस गीली खांसी का कारण ब्रोंकाइटिस हो सकता है, तो इन बच्चों को फर्दर इन्वेस्टिगेशंस की भी रिक्वायरमेंट होती है। इस सिचुएशन में सीटी स्कैन, जो कि हमारे सांस के रास्तों के साइज के बारे में हमें जानकारी देता है, और कभी कभी कुछ बच्चों में ब्रोंकोस्कोपी, जिससे कि हम बच्चे के सांस के रास्तों को अंदर से चेक कर सकते हैं, और साथ ही में हम बलगम भी कलेक्ट कर सकते हैं, जो कि हम माइक्रोबायोलॉजिकल एनालिसिस के लिए भेजते हैं, जो बैक्टीरिया, वायरसेस और ट्यूबरक्लोसिस को भी चेक कर सकता है। ब्रोंकाइटिस जिन बच्चों को होता है, उनको रेगुलर फिजियोथेरेपी की जरूरत होती है, जिससे कि बलगम बाहर आता रहे, और काफी बच्चों को बार बार एंटीबायोटिक्स की भी नीड हो सकती है। तो यदि आपके बच्चे को गीली खांसी की दिक्कत है, तो आपको एक बच्चों के पल्मोनोलॉजिस्ट से जरूर संपर्क करना चाहिए, प्रॉपर निदान के लिए और प्रॉपर इलाज के लिए। धन्यवाद।